हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल मृत्युंजय ब्लॉग 99। आज मैं भिडिओ आरम्भ कर उद्देश्य से मैं आज सिंगुरी गई आसो अलरेडी बैक आप भिडिओ चाहिए लास्ट लेकिन भिडिओ सब्सक्राइब करना ना सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन कर दी चाहिए भिडिओ धमाका। अभी मैं इधर पे बाइक पार्किंग कर दिया हूँ, 50 रुपया लिया है। अब मेरे पास से हेलमेट जो है, हेलमेट इधर पे लिखा हुआ है, ये वाला देखिए हेलमेट लिखा हुआ है, जो आप जमा देना पड़ेगा इधर पे, देखकर आराम से देना क्योंकि होशियार। अभी मैं इधर से जा रही हूँ सिंगरी में, बाइक पार्किंग कर दिया हूँ, आप लोग देखते रहिए लास्ट तक। इधर पर पूरा पार्किंग लगा दिया गया है, क्योंकि आज मैं सिंगरी पार में आया हूँ। अभी सिंगरी को जो फिक्सर अभी देखने वाला हूँ, देखिए मैं अभी एक लॉम्पिंग खरीदा हूँ, मत 300 पैसा लिया इस पेन खरीदने वाले, 300 ले लिया भाई। तो देखिए इधर पे लॉम्पिंग समय पूरा सस्ता में पा जाएगा, 10 हाथी जा है, इधर पे लेने पड़ेगा आपको, कम रुपये में लेने पड़ेगी भाई, 2 रुपया मात्र, दोस्त हो बेटा वो भाई 10 टका ले। तो दोस्तों यार पर आप लोग सामग्री लब पार, सामग्री लो पे आप लोग भर क्या पूजा दी दी पार वेलकम टू सिंगड़ी। देखिए इधर पे सिंगड़ी गुप्तेश्वर मंदिर, इधर पे अभी मैं इधर पे घूमेंगे, इधर पे देखिए इधर ही बैठा हुआ है। হ্যালো দোস্ত, তারপর সামগ্রী যোনকেইটা আনিব পাৰিব ইয়াত আনি পিনে চাই আছে আপোনালোকে তাত দিব পাৰিব সামগ্ৰীকেইটা, আৰু লগত ইয়াতে যোগ ইয়াতে জোতা চোতা অকণমান ৰাখি যাব, তেওঁৰ মন্দিৰ হয়তো সেইটো কাৰণে, আৰু আপোনালোকে পূৰা বিশ্বটো দেখাই আছে বেকগ্ৰাউণ্ডত। हेलो दोस्तों, क्योंकि इधर पे आया हूँ अभी मैं, जो मेरा सिस्टर है इधर को कोई प्रॉब्लम आपको बोलने पड़ेगा, आप देखते रहिए लास्ट तक वीडियो। अभी इधर पे मैडम जी कोई बोलेगा ऐसा मिल पसंद है, हम ढेकिया जुली ओम शांति ब्रह्म कुमारी पर आहिसु, हमें ज्ञान और विद्यालय पर सबके ज्ञान बिलब आहिसु, हमें कौन पर आहिसु 84 जन्म कोत आहिलु, एतिया मार की पाव लगे, ज्ञान और प्राप्ति पाव लगे, परम पिता शिव बाबा आमार पिता সকলোরে পিতা, তেও আহিছে আমাক সুশান্তি দিবলৈ, সুশান্তি পাবলৈ হলে আমি নিজকে চিনিব লাগে, আমি এজন আত্মা, আমার পিতা হল পরম পিতা শিব বাবা, তেওঁক যদি আমি স্মরণ করো আমার ইটুবিলা অটোমেটিক কাম ক্রোধ লোভ মোহ অহংকার এইবিল নিস্তেজ হয়ে আমি সুশান্তিলে পদক্ষেপ কৰিব পাৰিম, অনুভৱ কৰিব পাৰিম স্বৰ্গ কত, স্বৰ্গ এইটোৱে আমি যদি শংকৰত সুশান্তিৰে থাকিব পাৰোঁ, মিলামিচাকৈ থাকিব পাৰোঁ, তেন্তে আকৌ মৰি পেলাই স্বৰ্গ বিচাৰিব নালাগে, য'ত হাই কাজিয়া জগৰা জাতি হৈ থাকে সেইটোৱে নৰ বুলি আমি ভাবোঁ। সেইকাৰণে আপোনাৰ শ্বেয়াৰ কৰিব, আমাৰ ইউটিউবত ছাবস্ক্ৰাইব কৰিব, ওম শান্তি। আৰু যিকেইটা আমাৰ বাইদেউ কৈ আছে অলৰেডি, আপোনালোকে যদি সিঙৰি আহে, সিঙৰি যিটো ইয়াতে আসনটো পাই আছে, ইয়াত আহি পিনে যোগাযোগ কৰিলে হ'ব, ইয়াতে মেডাম যি এটা বহি আছে আপোনালোকে, আৰু এইকেইটা ওম শান্তি কিবা মন্দিৰৰ পৰা ইয়াতে কি কৰি আছে, মই অৰুণাচলী দেখিয়া দিলি মনোজুলি আমাৰ চেণ্টাৰ আছে শনি মন্দিৰটোৰ, শনি মন্দিৰ ৰোডৰ ওচৰতে ইহঁতৰ মানে চেণ্টাৰ আছে, তাত আহি পিনে যোগাযোগ কৰিব, কিয় ঘৰৰ যি শান্তি অনুভৱ অট'মেটিকলি আহি যাব, কিয়নো এই এই প্ৰচেছটো কৰাৰ পিছতে হৈ যাব। মেডাম এইখিনি কথা কৈ পেলাই সমাপ্ত মাৰিছে, মই এটা কথা ক'বলৈ বিচাৰি আছো, কিয়নো চাহ কিবা এটা ঘৰৰ শান্তিৰ কাৰণে ঘৰৰ বিশেষ বহুত কিবা কিবি কৰিব লাগে, সেইবিলাক কৰি পিনে লাভ নাই, 7 দিনৰ খৰচটো লওক, 7 দিন খৰচটো লোৱাৰ পিছতে বহুতেই ঘৰৰ
শান্তি বোলা বস্তুটো যে অটোমেটিকলি পাই যাব আপোনালোকে যি কৈছে বস্তুটো মই আপোনালোকে কৈ দিছোঁ অলরেডি ঠিক আছে এতিয়া ঠিঙৰি আপলোডি বেলেগ কিবা বডিও দেখাই আছো এইখন মন্দিৰ আছে মেইন মন্দিৰটো হয় ইয়াৰ ভিতৰতে আপোনাৰ যিটো জলজালা হয় জলজালা বস্তুটো এইটো যিখন স্ক্ৰীণত চাই আছে আপোনালোকে এই স্ক্ৰীণৰ ভিতৰতে হয় জলজালা আপোনালোকে পূৰা ভিডিঅ'টো লাষ্টলৈ চাই যাব হেল্ল' দোস্ত কিয়নো আজি আমি হাতত যিখন এই বান্ধে সূতাখন গুপ্তেশ্বৰ মন্দিৰৰ এইখন বান্ধিবলৈ চেষ্টা কৰিম এই পূজাৰী হাতত পূজাৰীটো চাই আছে যে পূজাৰী আপোনালোকক দেখাম অলৰেডি হাতত যিটো ৰখি বান্ধে সেইটো বান্ধি ল'ম ইয়াতে আপোনালোকে চাই থ'ব লাষ্টলৈকে ভিডিঅ'টো বাল বাচ্চা সুখী ৰহে শৰীৰ নিৰোগ ৰহে हेलो दोस्तों आप लोग देखते रहिए जैन बंधु बली राजा दान इंद्रो महाबला तीन काम प्रति वंदने रखते माँ खिला जाए भोलेनाथ सारी मनोकामना पूर्ण हो लक्ष्मी घर में आवे दरिश्ता का ना तो रोग दूर हो जाए तो कर शांति मिले बाल बच्चा सुखी रहे शरीर निरोग रहे और रोजी रोजगार चलते रहेगा जय भोलेनाथ जय बाबा ओम चंद्र कितना दिन उत्सव उत्सव है इधर के यहाँ तो दो रोज और रहेगा हाँ बोलिए हाँ आज मान लिया जा करके बुधवार है बृहस्पति शुक्रवार तक रहेगा शुक्रवार तक रहेगा हाँ ठीक है ठीक है आप लोग आइए इधर पे वीडियो देखकर अभी आइए और दो तीन दिन है इधर पे मेला आप लोग आते रहिए और ये गुरु जी से थोड़ा पतन हतना कर लीजिए गुरु जी हम लोग को ये वाला बांध दिया रस्सी जो है सूता मान दिया आप लोग आएंगे इधर पे दानम दुर्गति नाशम ब्राह्मण दान सदा कल्याण होता है इसलिए दान होना जरूरी है जरूरी हाँ दान से घटता नहीं है तुलसी पच्ची के पिए घटे न सरता नीर दान किए धन ना घटे जो सहाय रघुवीर दान करने से धन नहीं घटता है इसलिए दान हो बस भगवान से प्रार्थना कीजिए कि हे भगवान साई इतना दीजिए जा मैं कुटुम्ब समाज मैं भी भूखा न रहूँ संत न भूखा जाए बस यही सोचो और कुछ धर्म में लगो और धर्म से चलो धर्म पर ही संसार चलता है और संसार धर्म पर ही चल रहा है आज जितने भी थे पहले ऋषि मुनि महात्मा तपस्या करते थे हैं तो वह देवताओं के नज़दीक है आज जितने भी हैं सब माने ज्योतिर्लिंग जितने भी हैं सब उन्हीं के नाम से हैं रामेश्वर हैं हैं बद्रीनारायण हैं केदारनाथ हैं सोमनाथ हैं हैं पशुपतिनाथ हैं काशी विश्वनाथ हैं हैं बाबा बैजनाथ धाम हैं देवघर हैं हैं बासुकीनाथ हैं हैं जलपेश है शिव सागर है सभी जगह हैं शिव का स्थापना किया हुआ और शिव ही गुरु हैं हर मनुष्य को गुरु शिव ही हैं और शिव जो हैं माने भोलेनाथ वह रूप में आए हुए हैं शिव अंधकार में रखे हुए हैं हाँ उसे कोई नहीं मत देखता है लेकिन महादेव देवों में देव महादेव हैं हाँ इनकी आराधना सभी लोगों को करना चाहिए और इनकी आराधना से ही सभी लोग फलते फूलते हैं वह अवघरदानी है जिनको अगर देख लिया और जिनको अगर वरदान दे दिया तो वह अपार जैसे कि रावण को भगवान शंकर ने वरदान दिया था कि खुश हो कर करके कि जाओ तुम जो मांगो वही होगा रावण कहा कि हम क्या करेंगे हमारे पास में धन दौलत सब कुछ है हैं धन बल बुद्धि ज्ञान भक्त सब कुछ है प्रभु लेकिन आप कैलाश से लंका चलिए तब मैं आपका सेवा करूँगा लेकिन यो मस्त तो कह दिए लेकिन विष्णु भगवान ने सोच लिया कि कहीं भगवान महादेव चले जाएंगे तो यहाँ डमाडोल स्थिति हो जाएगा इसलिए वह जा कर के रावण के पेट में जा कर के नाभि में घुस गए विष्णु भगवान और उसके बाद पैसा वो कह दिया था करार किया हुआ था कि कहीं भी रखोगे तो नहीं तो उसको चल लिया रावण की जरीगो महादेव हैं तो इसको ले जाने में हमको कैलाश कोई दिक्कत नहीं होगा तो इसलिए हाँ कभी रखेंगे नहीं शर्त कर लिया था लेकिन उसको जब पेशाब लग गया तो क्या उपाय था बस रावण ने जाकर करके वही बैजनाथ धाम में जाकर करके सोचा कि अब रखेंगे तो कैसे होगा तो एक चरवाहा था जो बैजनाथ नाम था अब बैजनाथ को बुला कर करके दे दिया उसको कहा कि रखिए आप
हाँ हम तब तलक लघु शंखा करते हैं, पेशाब करते हैं। हाँ बस वो अब पेशाब उतरे तब ना छूटे, तब तलक उसका जानवर जो था कुछ दूरी भाग गया, तो कहा कि वो हमारा जानवर भाग जाएगा, तो इसलिए बस वह रख दिया, रख करके वो भी चल दिया। पर जब भोलेनाथ को रख दिया बैजू ने, तब वहाँ से अब जब रावण का पेशाब खत्म होता है तो उठाने के लिए चलता है, और उठाता है तो कहता है अब कहाँ, तुमसे तो पहले करार था कि कहीं रखना नहीं, अगर रखोगे तो फिर हम उठेंगे नहीं हैं। तो बस वही अंगूठा से रावण ने फिर दाब दिया, वही आज बैजनाथ धाम हो गया। उसी तरीका के सभी जगह हैं, सोमनाथ हैं, पशुपति नाथ हैं, काशी विश्वनाथ हैं, इसलिए शिव ही सबसे बड़ा चीज़ है, शिव गुरु हैं, और शिव को मान करके चलिए और धर्म ले करके चलिए, और धर्म से ही सब कुछ होगा, और क्या कह सकते हैं। बम्बर बहुत ये तो समय आप दे दिए, तब आपका हम कुछ कह दिए कहने के लिए कहा, इसलिए भोलेनाथ का सेवा कीजिए और भोलेनाथ ही सब पार लगाएंगे। ठीक है, आप तो बहुत गया है, आप जो मेरा गुरु जी ने बोला आप लोग को थोड़ा खेल कर दिए, बहुत अच्छा होगा। हेलो दोस्तों, अभी मैं लॉटरी टिकट दुकान में आया हूँ, अभी 10 रुपया में टिकट काटेंगे, देखता हूँ क्या बचता है मेरे लाइफ। हेलो दोस्तों, क्योंकि मेरा 10 रुपये चला गया पानी में, आप लोग आने से आप लोग गलती मत करिए, 10 रुपये पे नहीं कटने से आपको गरीब को 10 रुपये दान देने से बहुत अच्छा काम होगा, क्योंकि बहुत पुण्य होगा आपको। हेलो दोस्तों, अभी मांगना आप लोग लॉटरी देखने पड़ेगा, क्योंकि देखिए थिएटर इधर पे देख रहे हैं आप लोग, देखिए रहिए।
चला उल्टा तो मैं इतना उठाने क्या है मैं अलरेडी आपलोर लास्ट लोग भिडियो चाहिए पूरा मजा आएगा कसम से 50 टका पीस आम दो उठीम एक लगते तो मैं इतना सड़क मैं उठाई 50 टका दो उठीम 100 टका 50 टका है इतना उठीम आज हेलो दोस्तों मैं इतना अलरेडी उठी आसो हेलो दोस्तों उठी पिना मोर भर तो बहुत मैं कि अनलिमिट भय लगे भय लगे ओ माय गॉड मैं आरो जी थी जिंदगी नौ इन भय लगे भगवान कसम से आप मन साहस थे नया उठी पारो कसम से मोर बहुत बेहद लगे ओ माय गॉड हेलो दोस्तों मोर जो बहुत ही भय लगे कि मोर प्रथम मानने मोर लाइफ प्रथम उठी तक कसम से बहुत भय खाई मैं फार्ष्ट टाइम जैसे 3 नम्बर राउंड हम तक मोर मन तो अकान बहिसे तक और आपलोक मन सहस थे उठ क्या कौन पीछे उठी पिने भय पाए लाभ ना क्यों बहुत मैंने रिस्कर काम है ना एक